दोस्तों ये देखो, ये मैंने रुई को ना बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों में ना इसको ना काट के ना तो ये रख दिया। अब मैं ये अपने बर्ड्स के आगे डालूंगा, जो वो अपने ना घोंसलों में ले जाएंगी। इससे उनके घोंसले बिल्कुल नरम रहेंगे। ये जो सर्दी है ना, इसमें ये सर्दी से भी उनको बचाएंगे। और वो जो बच्चे होते हैं ना, वो भी उनकी जो डेथ रेशो है ना वो भी कम हो जाएगी, क्योंकि ये सर्दी की वजह से उनके जो बच्चे होते हैं ना वो भी मर जाते हैं। तो ये रुइयाँ जो आपको पता है ये बहुत ही नरम होती है और ये गर्म होती है, तो सर्दियों में ये उनके लिए बहुत बेहतरीन है। अब मैं ये तजर्बा करने लगा हूँ, उनके जो केज हैं उसमें मैं ये डालने लगा हूँ। आप देखते हैं कि वो उठा के अपने घोंसलों में लेके जाते हैं या नहीं लेके जाते। तो अभी दोस्तों ये इसको थोड़ा सा और काट लेते हैं, ये अभी थोड़ी है तो मज़ीद इसकी ना काट के ना टुकड़े काट के ना तो इसमें डालते हैं, तो फिर इनके ना घोंसले में हम डालते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? ठीक हैं दोस्तों। तो आज मैं अपने बर्ड्स के लिए ये लेके आया हूँ, ये काटन, ये जो रुई है, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया है कि बहुत ज़्यादा सर्दी है तो घोंसले में ये परिंदे जो बैठेंगे। तो ये वैसे मैं खुद से तजर्बा करने लगा, मैंने कभी ये देखा नहीं किसी भी बर्ड्स लवर को अपने बर्ड्स के आगे ये रखते हुए। तो मैंने कहा यार कि और मुझे पार्ट तो नहीं मिले दूसरे परिंदों के, तो चलो ये रख देते हैं, ये काटन रख देते हैं, क्योंकि ये भी बहुत नरम होता है और इससे ये होता है कि उनके जो घोंसले होते हैं वो गर्म रहते हैं। तो ये आज मैं रखने लगा। आप दोस्तों ने भी मुझे बताना है कि मेरा ये आइडिया सही है कि नहीं। और इससे भी बढ़ के कि ये जब हम उनके केज में डालेंगे बर्ड्स के, तो देखते हैं कि वो क्या वो अपने ये जो घोंसले हैं उसमें वो लेके जाते हैं कि नहीं लेके जाते। तो अभी ये थोड़ी है, मैं पहले ना थोड़ी सी और बना लूँ, बना के तो फिर मैं करता हूँ उनके केज में डालता हूँ। तो दोस्तों आपने वीडियो को पूरा देखना है, तो आज बहुत मज़ा आने वाला है। आप देखते हैं कि हमारे बर्ड्स इनके साथ क्या करते हैं। सुबह ना मैंने ये गंदम है वो भिगो के मैंने अपने बर्ड को डाली थी, वो मैं डाल चुका हूँ। ये देखें अब ये थोड़ी सी लगी हुई है बर्तन के साथ, तो ये मैं डाल चुका हूँ। ये परिंदे खा रहे हैं। तो अभी ये रुई को ना थोड़ा से छोटे छोटे पीस करके ना तो फिर ये हम डालते हैं अपने बर्ड्स के आगे। तो अभी ये देखें इस तरह बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों में ना, ये देखें बिल्कुल नरम होती है, ये हाथ से भी ना बिल्कुल आराम से ना उतर जाती है। इसकी मेहनत की ज़रूरत ही कोई नहीं, ऐसे आराम आराम से छोटे छोटे टुकड़े ये खुद ही होते रहते हैं। तो ये देखें इस तरह करके सर्दी दोस्तों ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही। सर्दी इतनी ज़्यादा धुंध इतनी शदीद पड़ रही है, मुझे तो लगता है ये पिछली सर्दियों की निस्बत कुछ ज़्यादा ही सर्दी इस दफ़ा पा रही है। पिछली सर्दियों में इतनी धुंध वगैरह नहीं थी जितनी इस दफ़ा पा रही है। तो क्योंकि मेरा शेड ये छत पे है, तो जिन दोस्तों के शेड जो छत पे हैं उनको तो बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है, हीटर वगैरह लगाने की ज़रूरत है ताकि बर्ड्स वगैरह गर्म रहें। ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो मेरा चूल्हा चल रहा है, मैंने उस दिन आपको दिखाया था, ये देखें ये 24 घंटे चूल्हा चलता रहता है, जिसकी वजह से ये शेड के अंदर थोड़ी सी हीट रहती है। अगर ये शेड के इसको 24 घंटे ना जलाएं तो ये आधे घंटे में ही ना शेड दोबारा ठंडा हो जाता है। इतना शदीद ठंडा तो नहीं होता, ठीक है, लेकिन फिर भी बर्ड्स के लिए ये बहुत ही खतरनाक सर्दी है। तो इससे ये होता है कि बर्ड्स थोड़े से कवर हो जाते हैं, अंदर हीट रहती है। जो बाहर का टेम्परेचर होता है उसकी निस्बत ये होता है कि अंदर ना 3-4 डिग्री का फ़र्क आ जाता है, यानी कि अगर बाहर को 7-8 है तो अंदर 12-13 हो जाता है। इस तरह का टेम्परेचर रहता है शेड के अंदर। तो अगर बाहर का टेम्परेचर को 10-12 होता है तो ये शेड के अंदर जो टेम्परेचर है वो तकरीबन 17-18 तक चला जाता है। आपका टेम्परेचर मेरे ख्याल में तो इस सर्द मौसम में 10 या 12 से नीचे नहीं आना चाहिए, ऊपर ही रहना चाहिए। अगर वो 10-12 से नीचे आएगा तो बर्ड्स के लिए ना बड़ा ही नुकसानदेह हो सकता है। तो ये अभी मैंने ये कर लिया, अभी हम बर्ड्स के आगे ये डालते हैं और देखते हैं कि वो इसके साथ क्या करते हैं। ये दोस्तों हम जाते हैं, ये देखिए ये मेरी फिंचीज़ है माशाल्लाह, ये देखिए। अभी मैं इनके आगे ये डाल देता हूँ तो फिर देखते हैं ये क्या करती हैं। ये दोस्तों हम आराम से ये ऐसे, ये देखिए मैंने जैसे वो रुई का गोला होता है ना, बर्फ़बारी हो तो वो गोला बन जाता है, वैसे ही ये बन गया हुआ है। बहरहाल ये अभी हम देखते हैं कि ये मेरी जो फिंचीज़ हैं ये क्या करती हैं, ये क्या ये उठा के अपने जो घोंसले उसमें लेके जाती हैं कि नहीं लेके जाती। अभी हम वेट करते हैं 2 मिनट, तो फिर हम देखते हैं दोस्तों। उतनी देर में जब तक ये उठाती, हम क्या करते हैं कि हम दूसरी रुइयाँ वो जो दूसरे बर्ड्स हैं उनके लिए हम बना लेते हैं, ताकि वो जनाब इतनी देर में ये भी अपनी ये जो रुई है ये उठाना शुरू कर देंगी। अभी हम जाते हैं ये जो दूसरी तरफ है, ये मज़ीद रुई हम जल्दी जल्दी से बना लेते हैं ताकि हमारी जो जावा है ना, जावा में भी मेरे ख्याल में अब और एक हफ़्ते के अंदर 5 से 7 दिन में ना उसने ना ये बच्चे निकालना शुरू कर देने अंडों में से, क्योंकि ये काफ़ी दिन हो गए हैं वो अपने बर्ड्स के ना अपनी जो अंडे उनके ऊपर बैठी हुई है। तो उम्मीद है कि वो भी ना 3-4 दिनों में ना या एक हफ़्ते तक मैक्सिमम ना, क्योंकि ये 15 दिन का टाइम होता है, सर्कल होता है इनका। जिस तरह मुर्गियाँ होती हैं ना, मुर्गियाँ ज़्यादा से ज़्यादा 22 दिन लगाती हैं, ठीक है। 22 दिन में वो क्या करती हैं कि चूज़ों में से ना अंडों में से चूज़े निकाल लेती हैं। और ये जो हमारी जावा या फिंचीज़ होती हैं ना, ये जो हमारी दूसरी भी चिड़ियाँ वगैरह होती हैं, ये ज़्यादा से ज़्यादा 15 दिन निकालती हैं। 15 दिन में ना ये बच्चे अंडों में से निकाल लेती हैं।
तो आज हम अपने लव बर्ड को भी देखेंगे। मेरे ख्याल में लव बर्ड ने उस दिन हमने देखा था कि 2 उन्होंने पिंजरों में ना अंडे दिए हुए थे, 2 घोंसले उसने बनाए हुए थे लव बर्ड ने। तो एक में वो बैठ नहीं रही, दूसरे में बैठ रही है। एक में 2 अंडे थे, एक में 3 थे। तो वो भी देखते हैं कि उन्होंने कितने अंडे मज़ीद दिए हुए हैं, ठीक है। क्या वो एक ही में ही बैठ रहे हैं या दूसरी में बैठ रहे हैं। तो आपने भी दोस्तों अगर आपने बर्ड्स रखे हुए हैं तो आपने लाजमी क्या करना है कि अपने जो परिंदे हैं उनको सर्दियों से बचाना है, क्योंकि सर्दियों में एक्सपायरी बहुत ज़्यादा होती है इन परिंदों की। खास करके जो उनके बच्चे होते हैं, चिक्स जो होते हैं, वो बहुत जल्दी एक्सपायर होते हैं। तो ये मैं अपने जावा के लिए तैयार कर रहा हूँ। जैसे ही ये तैयार होता है तो फिर मैं आपको ना ये दिखाता हूँ। हम अपनी जावा के आगे भी ना ये डालते हैं और वो देखते हैं कि जावा भी क्या ये चीज़ उठा के, मेरे ख्याल में तो ये मैं तमाम बर्ड्स के आगे डाल देता हूँ। अगर तो उन्होंने उठा लिए तो अच्छी बात है, ना उठाए तो चलो कोई बात नहीं, वो पड़े रहेंगे ऐसे, इसमें नुकसान कोई नहीं है हमारा। तो बाकी दोस्त भी आप देख लें, अगर आपने अभी तक अपने परिंदों के आगे ये चीज़ें नहीं डाली हुई तो लाजमी डालें, ठीक है। क्योंकि सर्दियाँ हैं, वो भी जानदार हैं, उनको भी सर्दी लगती है, तो ये बड़ा ज़रूरी होता है, ठीक है। तो मैं अपने लव बर्ड्स के आगे भी ना ये चीज़ें रखता हूँ। हो सकता है कि वो भी उठा के अपने जो घोंसले वगैरह हैं, जो बाक्स हैं, उनके अंदर वो लेके जाएं। अभी तो हम ये सबसे पहले तो ये जावा के लिए मैं बना रहा हूँ, जावा के आगे डालते हैं। और उससे भी पहले हम ये जो हमें फिंचज़ के आगे अभी हमने कार्टन डाली है ना, वो हम देखते हैं कि क्या वो उन्होंने उठाना उसको शुरू किया है या नहीं किया। अगर उन्होंने उठाना शुरू किया तो फिर तो बड़ी अच्छी बात है। फिर तो मैं और ज़्यादा अगर ज़रूरत हुई तो और भी डाल दूँगा, क्योंकि वो इससे फिर उनके बच्चे जो है ना वो बड़े खुश रहेंगे, क्योंकि उनको सर्दी नहीं लगेगी और ख़ुद जो फिंचीज़ हैं वो भी बड़े आराम से रह सकेंगी। अगर मौसम ठंडा भी हो जाता है, चूल्हा वगैरह बंद भी हो जाता है, बाज़ दफ़ा गैस कम हो जाती है, चूल्हा बंद हो जाता है, तो इससे फिर ये होता है कि उनको ना सर्दी ज़्यादा लगती है जब ये चूल्हा वगैरह बंद होता है। तो इससे ये होगा कि उनके जो सर्दी है ना वो कम लगेगी उनको, ठीक है। तो अभी ये मेरा हो चुका है, ये बस ये थोड़ा सा रह गया, ये वाला ये ख़त्म हो गया। तो ये जावा के लिए मैंने तैयार किया। तो अभी ना हम फिंचज़ को देखते हैं कि क्या उन्होंने उठाना इसको शुरू किया। दोस्तों ये मैं तैयार कर चुका हूँ। अब मैं ये ना अपनी जो जावा है ना उनके आगे हम रखते हैं, ठीक है। देखते हैं कि जावा क्या करती है इनके साथ, क्या वो उठा के इनको अपने जो केज है, अपना जो बॉक्स वगैरह उन्होंने बनाए हुए, जो घोंसले बनाए हुए, क्या उनमें वो लेके जाती है। तो ये देखें, मैं अभी उनके आगे ये आराम से डाल देता हूँ ताकि वो डिस्टर्ब ना हो, बिल्कुल आराम से। ये देखें दोस्तों, ये देखिए मेरी जावा बैठी हुई थी अंडों के अंदर। जैसे ही मैं ऊपर आया हूँ, मैंने केज ओपन किया तो वो बाहर निकल आई है। तो ये मैंने डाल दिया, ये आप देख सकते हैं। तो अभी हम और कुछ 5 मिनट देख लेते हैं कि क्या ये उठा के अपने जो नेस्ट हैं उनमें लेके जाते हैं कि नहीं लेके जाते। दोस्तों अगर आपको नज़र आ रहा है तो आप देख सकते हैं, मैं आपको थोड़ा सा जूम कर देता हूँ कि जो हमारी फिंचीज़ हैं उन्होंने वो कार्टन उठाना शुरू कर दिया। वो अपने मुंह में कार्टन, वे देखें, वो ये देखें एक अभी आई है फिंच, वो मुंह में लेके तो वो अपने ना जो घोंसले ना बने हुए, ये जो मटकियाँ हैं इनके अंदर लेके जाना शुरू हो गई। ये देखें, आपको नज़र आ रहा होगा, कार्टन के बिल्कुल पास वो बैठी हुई हैं और वो अपने ना चोंच में वो कार्टन के पीस, छोटे छोटे जो मैंने पीस किए हुए थे, इनको उठा के तो वो अपने घोंसलों में लेके जाना शुरू हो गई हैं। तो इसका मतलब है कि ये हमारा ये जो तजर्बा था ना, ये कामयाब हो गया। क्योंकि पर तो मुझे मिल नहीं थी रहे, जो बर्ड्स के जो नरम पर होते हैं वो मैंने काफ़ी दोस्तों को बोले थे। एक दफ़ा तो मुझे मिल गए थे, लेकिन उसके बाद नहीं मिले। वो देखें वो दोस्त, वो देखें वो अपने मटकी में लेके चली गई है। ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये मैंने जूम किया हुआ है, शायद आपको सही क्लियर नज़र ना आ रहा हो, क्योंकि अगर मैं पास गया ना तो वो उड़ जाएंगी। उन्होंने ना वो रुई उठाना छोड़ देना है। तो मैं इधर से आपको दिखा रहा हूँ, ये देखें वो उठा आती हैं नीचे, और काटन का पीस छोटा सा वो उठाती हैं जो मैंने टुकड़े किए हुए हैं, तो उठा के ना वो अपने घोंसले में लेके जा रही हैं। ये लव बर्ड के लिए भी मैंने कार्टन तैयार कर लिया है, छोटे छोटे पीस कर लिए हैं। अब मैं ये लव बर्ड के केज में डाल देता हूँ। जो हमारी जावा है वो तो नहीं उठा रही वो, ठीक है। वो मैं आपको दिखा सकता हूँ, वो देखिए वो रूई पड़ी हुई है जावा के आगे, लेकिन जावा ने अभी तक एक भी पीस नहीं उठाया घोंसले के लिए। जबकि हमारी जो फिंचीज़ हैं, ये आपको नज़र आ रहा होगा कि ये बहुत ही अच्छे तरीके से उठा के अपने घोंसलों में लेके जा रही हैं। तो ये मैं अपनी जावा के लिए तैयार किया, तो सॉरी, ये मैंने लव बर्ड के लिए तैयार किया। जावा के आगे तो मैं डाल चुका हूँ, तो लव बर्ड के केज में भी हम डाल देते हैं, देखते हैं कि लव बर्ड क्या करते हैं, क्या वो ये कार्टन लेके जाते हैं कि नहीं। हम लव बर्ड के केज के आगे आगे मैं आस्ता इसलिए बोलता हूँ क्योंकि हमारे लव बर्ड्स ने अंडे दिए हुए, तो वो अंडों के ऊपर ना उनकी फ़ीमेल बैठी होती है। तो मैं नहीं चाहता कि वो फ़ीमेल डिस्टर्ब हो, क्योंकि सर्दी भी बहुत ज़्यादा है। तो अगर वो फ़ीमेल उठ गई अंडों से तो उनको अंडों को हीट नहीं मिलेगी और अंडे अनफर्टाइल हो जाएंगे। ये देखें, मैंने ये हमारे जो लव बर्ड हैं उनके केज में भी मैंने ये काटा रख दिया। अब हम इसको
कल देखेंगे कि क्या ये काटन उन्होंने ख़त्म किया, उठा के लेके गए या नहीं लेके गए। तो अभी हम चलते हैं, परिंदों को खुद से उठाने देते हैं। तो बाकी मैं शाम को एक दफ़ा आके चक्कर लगा के देखूँगा कि क्या हुआ, क्या पोजीशन है। ठीक है, हमारी जो फिंचेस हैं वो तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छे तरीके से उठा रही हैं। ठीक है, जावा ने नहीं उठाया और अभी मैंने लव बर्ड के आगे ये डाला है। जी दोस्तों, तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपने भी अपने बर्ड्स को अपनी सर्दी से बचाना है तो या तो आप दूसरे बर्ड्स के जो नरम फाड़ होते हैं वो उनके केजेस में डाल दें। अगर आपको नहीं मिल रहे तो जिस तरह आज मैंने तजर्बा किया है कि जो काटन है, जो रुई है, वो मैंने छोटे छोटे पीस करके उनके केजेस में डाले। अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारी फिंचेस हैं वो उन्होंने तो फ़ौरन वो जो रुई है वो उठाना शुरू कर दिया। ठीक है, बाकी जो हमारी जावा है वो जो लव बर्ड है वो हम शाम को आके देखेंगे। ठीक है, कि क्या उन्होंने रुई उठाई है या वो एज़ इट इज़ पड़ी है, वो भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।